क्या खूब जवाब था एक बेटी का, जब उससे पूछा गया कि तुम्हारी दुनिया कहाँ से शुरू होती है और कहाँ पर खत्म। बेटी का जवाब था, माँ के कोख से शुरू होकर, पिता के चरणों से गुजरकर, पति की खुशी की गलियों से होकर, बच्चों के सपनों को पूरा करने तक खत्म होती है।